ये इंसानों द्वारा बनाई गई ऐसी चीज थी जिसने स्पीड ऑफ साउंड को ब्रेक किया था, और वो और कुछ नहीं बल्कि एक छोटी सी whip है। जब एक whip को चलाया जाता है तब उसकी स्पीड ऑफ साउंड से भी दुगनी होती है, यानी ये छोटी सी चीज एक सोनिक बूम क्रिएट करती है। सोनिक बूम मतलब स्पीड ऑफ साउंड के बैरियर को ब्रेक करना। दरअसल whip की डिजाइन ही इस तरह का होता है कि जितनी एनर्जी आप उसे स्टार्टिंग में दोगे उससे दुगनी एनर्जी उसके अगले पार्ट पर जाएगी, और ऐसा करते करते एंड में उसके सबसे छोटे वाले टिप पर सबसे ज्यादा वेलोसिटी अप्लाई होगी, जिससे वो स्पीड ऑफ साउंड के बैरियर को पार कर देता है। लेकिन इसे चलाते वक्त थोड़ा ध्यान रखना चाहिए, वरना